Hello and welcome to Homeopathic Medicine World. I am Viral Goel and today we learn L.M. SEPA. So let's start. Introduction. Sphere of action. Sphere of action in L.M. SEPA की नर्व, नोज, आई और ईयर पे ज़्यादातर होती है. कंस्टिट्यूशन ये एक एक्यूट ड्रग है. हॉट पेशेंट और सोरा इन बैकग्राउंड. एलिमेंट्स फ्रॉम मीन्स कंप्लेंट्स का किसकी वजह से शुरू होती है. नॉर्थ वेस्टर्न कोल्ड वाइंड, डैम्प वेदर, गेटिंग फिट वेट, सलाड और कुकुम्बर से. क्लिनिकल मीन्स किस किस क्लिनिकल कंडीशन में काम आती है. कोल्ड, कोराइजा, कफ, कैटरेक्ट, डायरिया, नेजल पॉलिप. नेजल पॉलिप मीन्स वो जैसे क्या कहते हैं गुजराती में नाक में वाली फोड़ की था, ये नेजल पॉलिप क्या है गुजराती में. पिक्युलियर सिम्टम्स. लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है. कॉमन कोल्ड कफ हेडेक में ये काम आती है और ये गर्मी में गर्म रूम में जाने से इसका हेडेक कोल्ड कफ शुरू हो जाता है और ओपन एयर में कम होता है यानी कि नहीं होता. प्रोफ्यूज वाटरी एक्रिड नजल डिस्चार्ज और प्रोफ्यूज ब्लैंड लैक्रिमेशन ये इसका पिक्युलर सिम्टम्स है. फिर डिजायर टू रो अनियन, वायलेंट लारिंजाइटिस, न्यूरल्जिक पेन. हम शॉर्ट में कहते हैं ये एल.एम. SEPA लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है जिस किसी को भी कोल्ड, कोराइजा, कफ गर्म रूम में जाने से बाहर से घर में आने से बढ़ता है. स्नीजिंग बाहर से घर में आने से बढ़ता है गर्म रूम में, तो एल.एम. SEPA हम इंडिकेट कर सकते हैं. उस पेशेंट को रॉ अनियन खाने का बहुत ज़्यादा डिज़ायर होता है. कोई भी चीज़ हो, कोई भी थाली हो, उसमें उसे रॉ अनियन चाहिए होता है. इसके बाद वायलेंट लारिंजाइटिस और न्यूरल्जिक पेन ये एक नर्व इंजरी में भी एल.एम. SEPA काम आता है. तो इस एल.एम. SEPA का हेडेक मोस्टली लेफ्ट साइडेड फोरहेड मीन्स कपाल में लेफ्ट साइडेड की तरफ हेडेक होता है. गर्मी में मैंने कहा ऐसे गर्म रूम में गर्मी में जाने से ये बढ़ता है. और इवनिंग में एल.एम. SEPA के सभी कंप्लेंट हमेशा इवनिंग में होती है, मॉर्निंग में नहीं होती. और इसका हेडेक्सिस ड्यूरिंग मेंसेस रिटर्न व्हेन फ्लो डिसअपियर. एल.एम. SEPA का ये फीमेल में पिक्युलियर है. उसको हेडेक होता है फ्रंटल हेडेक लेफ्ट साइडेड. पर जब उसको मेंसेस पीरियड्स शुरू होते हैं तो वो चला जाता है. पीरियड्स बंद हो जाने के बाद हेडेक रिटर्न आ जाता है. अब ईयर में एक्सटेंशन ट्यूब में पेन यानी कि कान के अंदर का पेन और ईयर है कान के बाहर ईयर एक होता है कान में पेन. फिर नोज में स्नीजिंग व्हेन एंटर इन वार्म रूम. एक्रिड नेजल डिस्चार्ज ये इसका पिक्युलियर है. एक्रिड एक्सकोरिएटिंग नेजल डिस्चार्ज और स्नीजिंग व्हेन एंटर इन वार्म रूम. स्टमक कैनाइन हंगर, पेन इन पायलोरिक रीजन एंड बेल्चिंग एंड नोजिया. एब्डोमेन में पेन इन लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियाक रीजन. और रेक्टम और एनस डायरिया विद फ्लैटस इचिंग इन एनस स्टिचेस इन रेक्टम. अब एल.एम. SEPA कब इंडिकेट कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ. एल.एम. SEPA मेनली समर सीजन में दी जाती है. जबकि कोई बाहर जाता है, गर्मी में जाता है, उससे उसको स्नीजिंग शुरू हो जाती है तो उसके हमें एक से 2 घंटे में अगर हमें पता चले कि गर्मी में जाने के बाद इसको बढ़ा है बाहर जाने तो हम उसके एल.एम. SEPA इंडिकेट कर सकते हैं. फिर कोई बाहर ज़्यादातर एसी में रह के ठंडे ओपन एयर में रह के अचानक एंटर हुआ है घर में और उसको अचानक छींक या स्नीजिंग शुरू हो जाती है तो उसको हम एल.एम. SEPA इंडिकेट कर सकते हैं. फिर नजर पॉलिप मैंने कहा नाक में फोड़ के नाकौड़ी के गुजराती में उसमें हम एल.एम. SEPA यूज़ कर सकते हैं. शुरुआत 30 पोटेंसी से ही करनी है कोई भी मेडिसिन हो देन प्रिस्क्रिप्शन में. अब आते हैं मॉडलिटी और रिलेशन. और एक रह गया न्यूरल्जिक पेन. नर्व इंजरी में ऐसा होता है कि हमें वो खाली चढ़ती है. ऐसा होता है ना वो लेफ्ट आर्म में खाली चढ़ती है वो अचानक शुरू होती है गर्मी में से आने के बाद बैठती है तो उसमें एल.एम. SEPA दे सकते हैं.
modality or relations. Aggravation evening warm room, emulation open air cold room. Compared to gelsemium, euphrasia, kalihydrate, aconite and ipecac. Complementary phosphorus thuja pulsatilla or antidote of Arnica montana, chamomilla or Vandramard. थैंक यू। और अगर आपको ये वीडियो और इसमें एलियम सिपाही सिम्टम अगर आपको समझ में आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए अगली नई आने वाली एकोनेट मेडिसिन को समझने के लिए। और दूसरे अपने फ्रेंड सर्कल को शेयर भी कीजिएगा। थैंक यू।